नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे होंगे एक छोटी सी चिड़िया आकर मेरी शॉप के सामने बैठ गई और ये बिल्कुल डरी हुई सी है। बिल्कुल नज़दीक में गया हूँ इसके और ये उड़ी भी नहीं, उदास बैठी हुई है। लगता है ये अपने झुंड से खो चुकी है और बिल्कुल चुपचाप बैठी हुई है। अब जैसे ही मैं इसे पकड़ने की कोशिश करता हूँ तो ये भागकर एक दीवान के ऊपर चिपक जाती है और ज़ोर ज़ोर से आवाज़ देने लगती है। आपको विश्वास नहीं होगा दोस्तों, उसकी आवाज़ सुनकर उसके माता पिता या जो भी कहें वो आए और उसे अपने साथ लेकर गई और उसमें भी ऐसी जान आई, स्फूर्ति आई, वो तेज़ी से उड़कर उनके साथ बैठ गई और थोड़ी देर बाद वहाँ से चली गई।